आखिर ऐसा क्या है कांगो जंगल में जहां लोग जाने से भी डरते हैं? कांगो जंगल दुनिया का दूसरा सबसे खतरनाक जंगल है। ये जंगल इतना बड़ा है कि उसके अंदर यूनाइटेड किंगडम जैसे 20 देश समा सकते हैं। इसका एरिया 37 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है और इस जंगल में 10,000 से भी ज्यादा पेड़ पौधों की प्रजातियां पाई जाती है। ये जंगल साइज में जितना बड़ा है उतना ही डरावना भी है, क्योंकि यहाँ 5,000 प्रकार के स्तनधारी, 1,000 प्रकार के खतरनाक पंछी और 300 प्रकार की अजीबोगरीब विचित्र प्रजातियां पाया जाता है। यहाँ ऐसे ऐसे जीव पाए जाते हैं जिसके बारे में आप कभी सोच नहीं सकते। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो कीजिए।